दिस पोएम हैज अ रेफरेंस टू मिर्जा गालिब्स कपलेट, और दर्द नियाज इश्क के काबिल नहीं रहा, और जिस दिल पे मुझको नाज था वो दिल नहीं रहा। तो मेरा दिल, एक दिन जब मुझे यकीन हो गया कि मेरा दिल ही सारी मुसीबतों की जड़ है, इस हद तक कि अब वह खुद एक मुसीबत बना हुआ है, मैं उसे डॉक्टर के पास ले गया और लाचारी के साथ बोला, डॉक्टर यह मेरा दिल है लेकिन यह वह दिल नहीं है जिस पर मुझको कभी नाज था। डॉक्टर भी कम अनुभवी नहीं था, इतने दिलों को दुरुस्त कर चुका था कि खुद दिल के पेशेवर मरीज से कम नहीं लगता था। उसने कहा, तुमने जरूर मिर्जा गालिब को गौर से पढ़ा है, मैं जानता हूं यह एक पुराना दिल है। पहले यह पारदर्शी था लेकिन धीरे धीरे अपारदर्शी होता गया और अब उसमें कुछ भी दिखना बंद हो गया है। वह सिर्फ भावनाएं सोखता रहता है और कुछ प्रकट नहीं करता, जैसे एक ब्लैक होल सारी रोशनी सोख लेता हो। बहरहाल तुम अपनी हिस्ट्री बताओ। मैंने कहा, जी हाँ आप शायद ठीक कहते हैं, मुझे अक्सर लगता है मेरा दिल जैसे अपनी जगह पर नहीं है और यह पता लगाना मुश्किल है कि वह कहाँ है। कभी लगता है वह मेरे पेट में या हाथों में चला गया है, अक्सर यह भ्रम होता है कि वह मेरे पैरों में रह रहा है, बल्कि मेरे पैर नहीं यह मेरा दिल ही है जो इस मुश्किल दुनिया को पार करता चला आ रहा है। डॉक्टर अपना पेशा छोड़कर दार्शनिक बन गया। हाँ हाँ, उसने कहा, मुझे देखते ही पता चल गया था कि तुम्हारे जैसे दिलों का कोई इलाज नहीं है, बस थोड़ी बहुत मरम्मत हो सकती है, कुछ रफू वगैरह। ऐसे दिल तभी ठीक हो पाते हैं जब कोई दूसरा दिल भी उनसे अपनी बात कह रहा हो, और तुम्हें पता होगा यह ज़माना कैसा है, इन दिनों कोई किसी से अपने दिल की बात नहीं कहता, सब उसे छिपाते रहते हैं। इतना बड़ा मुल्क लेकिन कहीं कोई रूह नहीं है, इसीलिए तुम्हारा दिल भी अपनी जगह छोड़कर इधर उधर भागता रहता है, कभी हाथ में और कभी पैर में। दिस इज माई लास्ट पोएम, ऑन अ फीलिंग। How did you lose your honor? How did you dare to put your honor inside the vagina of your daughters? How did you lose your honor inside the darkness of a broken home, as shameful as dying nude, often mistaken as rape? It's you who lost your virtues before the moon. It's you who lost your innocence before the sun. It's you who made the brave stripping in front of their daughters. Honor is more than a flowering lie, snitching and haggling for a piece of dessert. Honor never lies inside the vagina of a woman, not in the arms, not in the breasts. Honor lies into the truth of the soul, into the solitude of the soul. The soul, even misspelled at the female moon, would never ever be spoiled for once. Do keep your honor elsewhere. Do keep your virtues elsewhere. You could see tears rolling like a river once you make her laugh on you. Thank you so much. मैं पहाड़ में पैदा हुआ और मैदान में चला आया। यह कुछ इस तरह हुआ जैसे मेरा दिमाग पहाड़ में छूट गया और शरीर मैदान में चला आया। यह इस तरह जैसे पहाड़ सिर्फ मेरे दिमाग में रह गया और मैदान मेरे शरीर में बस गया। पहाड़ पर बारिश होती है, बर्फ पड़ती है, धूप में चोटियाँ अपनी वीरानगी को चमकाती रहती हैं, नदियाँ निकलती हैं और घरों से धुआं उठता है। मैदान में उस समय धूल उड़ रही होती है, कोई चीज़ दहाई जा रही होती है, कोई ठोक पीट चलती है और हवा की जगह शोर दौड़ता रहता है। मेरा शरीर मैदान है, सिर्फ एक समतल जो अपने को घसीटता हुआ चलता है शहरों में, सड़कों पर हाथों को चलाता और पैरों को बढ़ाता रहता है। एक मछुआरे के जाल की तरह वह अपने को फेंकता और खींचता है एक अशांत और डावाडोल समुद्र से। मेरे शरीर में पहाड़ कहीं नहीं है और पहाड़ और मैदान के बीच हमेशा की तरह एक बड़ी सी खाई है। कभी कभी मेरा शरीर अपने दोनों हाथों को ऊपर उठाता है
और अपने दिमाग को टटोलने लगता है।